तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे एक नई वीडियो में। तो आज हम डिस्कस करेंगे हाउ टू चेंज नोटिफिकेशन रिंगटोन्स। आप अपनी नोटिफिकेशन रिंगटोन्स को कैसे चेंज कर सकते हैं, तो आज हम इस बारे में डिस्कस करेंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम जाएंगे अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद साउंड वाला ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद अपने वॉल्यूम वाले को मॉडिफाई कर सकते हो, अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो, इंक्रीज़ डिक्रीज़ आप जो चाहें वो कर सकते हो। नोटिफिकेशन वाइब्रेशन लगा सकते हो। हमें अभी नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करनी है, तो इधर से आप कर सकते हो, अपने हिसाब से नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज कर सकते हो। जो आपको मन करे वो रिंगटोन लगा सकते हो। तो इधर से आप अपनी मर्ज़ी से कोई सी भी रिंगटोन लगा सकते हो, आप कस्टमर रिंगटोन लगा सकते हो अपने हिसाब से। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक किया, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।